अस्सलाम वालेकुम। मैं शादेब खान तुसें पे यूट्यूब चैनल शादेब खान ने दी अज दा व्लॉग कहंदे पे स्टार्ट वेंदे पे हम अशर दा कोट वटवाउण घेन आया से बाइयां इस छोटियां तां वतू दा नंबर एक वड्डा घेने आ ते मोबाइल दे गिलास चढ़वावणे होई चढ़वेने आ अरे नाल नाल रवाए वतवान दिखवेने आ बाहर तो आदे अच्छू तो मैं सही दे देंगे यार ये मेरी गाना पुराना हो दादी तो ठीक है कोशिश ही कर लेते काम शाम कराया कोट ही वटवान सरदा मोबाइल ते गिलास ही चढ़वांदा आई ते हुण अशर स्कूल गिण वेंदा पिया हिक अध होर काम है वो करन दे बाद वाल के तो गाबला अशर नु घेन के घर पहुंचाया नाल सौदा सलो घेन आया आज पुलाव कणहा थी ये मटराल है मटर टमाटर चौल इदु होर सौदा सलो घेन के घर पहुंचाया हुण पढ़दे हैं नमाज नमाज पढ़ के ते बाद तो गाबला हां जी तो नमाज पढ़ के दी तो मुंदरी ला के रखी किछाई वो लबेने मुंदरी हाथ च पहने मेरे ख्याल इस कमरे च पई है पई मुंदरी हाँ मुंदरी लभी है तो हुण घड़ी हाथ वुदू की तमने ला के रखी तो हुण घड़ी लभी हुण घड़ी किरे गई मुंदरी लभी है तो घड़ी नहीं लभदी इतने देखा हुण घड़ी मेरे ख्याल इस पास में मेज दवाइयां दे नाल ना ला के रखिए पई घड़ी है हाँ जी हूँ घड़ी पा के दिए रोटी खा के दिए हूँ चाह पीने तो ये कह देना तो सिर्फ एक खाण पीण का काम है चाह वाते और के बंदा ये कमा खसा पिसा नहीं तो बस पैर असा एनर्जी लेवल कितों आदि तो गल कि करसा व्लॉग कि बनसा तो हूँ पीने चाह चाह पी के तो बाद गापला में घड़ी पा के ना मुंदरी पा के ना तो चाह पीण कन बैठे तो मेरी तादू तो रोटी खादी वेदा तो चाह पीवे तो नाल बिस्कुट तो केक लाजमी खाना हूँ वेने केक ते बिस्कुट घेने जरे चावल खसा मैं गिदिया दिखवे भाई ये हिन केक ते बिस्कुट घेना चावल खाण को 50 रुपए देन ये जल्द निके 50 रुपए तो पूरा लिफाफा भरी के डी 50 रुपए दी 4 केक 2 बिस्कुट आन इतनी महंगाई है गरीब छो तो केड़े वने ना दवाती चलो गुजारा करे न पाया 50 दियां घेने ते उतरायो थाई खलो की खाने तो हिसाब सारे बराबर थी वेंदे चलो मैं खा गया ना तो तुम अपना तो चाह शाह पी की दिए तो नमाज का टाइम थी गया नमाज पढ़ा तो उस तो पहले गल याद आ गई है वो कल जर जवान मेरा नसावत आई तो मैं दसा को नहीं आया 2.5 घंटे हो पता कीते तो क्यों भाई सारी रात को तो फेर आया वादा पाई खेल चुशानी
ਉਸ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਫਿਲਮਾਂ ਨੇ ਧਰੀਏ 5 ਵਜੇ ਸੁੱਤਾ ਹੈ 11:30 ਉੱਠੀਏ ਤੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀਆਂ ਕੋ ਲੋਫਰੀਆਂ ਸ਼ੋਫਰੀਆਂ ਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਵੰਜਣਾ ਸੀ ਰਾਤੀ ਮੇਰਾ ਸ਼ਨਾਦ ਇਹਦਾ ਭਰਾ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਲਾਹੌਰ ਨਾਲ ਫਾਦੀ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਸੀਬਤ ਟੇਕ ਵੇ ਸੀ ਤੇ ਫਾਦੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੱਚ ਪਾ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੇ 9-8 ਥੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਵੇਂਦੀ ਆਪ ਉਦੀ ਆਵੇਂਦੀ ਕਾਲ ਤੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾ ਅਮੀਰ ਆਈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਮਸੇਰ ਬਹੁਤ ਖੋਰਾ ਹੈ ਕਿ ਥਾਈ ਟੁੱਕਰ ਹੋਵੇ ਚਾਹ ਹੋਵੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਭਾਈ ਪਹੁੰਚ ਵੇਂਦੇ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੇ ਚਾਹ ਹੀ ਪਈ आई भाई मैं तो उनका दिल करेंदा था बड़ा ये मेरा सक्का मसेर है बात राती विसा सीबन छोड़न सीबल लाहौर वेंदा पे सीबा इधर भेरा फैक्ट्री मुलाजम थी गया बाहर क्यों आता थोड़ा करेगा शादी भी मुलाजम थी गई अच्छा ठीक है ते बात ओ पक्के थी हम ता इधर ही मुझ सा अली में मुझ सा ठीक ठीक हां मदे कुछ आंदी खोण दी सारे का बैठ दे जो पत्रेर दी शादी है ते भाजी नहीं अच्छा चकवाई यार सान आप नसीब नहीं था ठंड ठंड पूरी थी नहीं शादी शक के पत्रेर दी शादी है कार मुख्तियार आई ते इतनी सारी भाजी ने शादी ते सारे घर साग पक्का पियो से टेटा लवा जाना ये आवण दे भाई साग दे दो बहु मजेदार पराठे खावणे ते अपनी वार ते तोरे गैंग खावणे ऐसा खावणे और गैंग खावणे क्यों खावणे उडे भाई भाजियां पड़ाइयां और पासे सानू नहीं दी भाई आप नसीब कोरी थे मैंने पता लग गया ली दे गेन तू यहाँ ना कर दे दी शादी तो ही तू ही सिर्फ मुंगरी वो चांद ये शोहरत है कि भाई गोटियां कौन है वाह भाई वाह शोहरत की आई पूरी मैं प्लेट आई नमाज पढ़ के ना नमाज पढ़ के ना डूमल स्टेशन तो छोड़न वणा है तो बात तुम एक बता भी केरा जवान है जरा वेंदा पिए हां जी शाम दे नमाज दी टाइम थी गए ते गैस हुन आई है ते चौलां दी तैयारी शुरू हो गई है वत कोई चौल शौल जेले बनवे सन तो वत तुहानू देख वसा आज तुहानू देख वसा चौल खा के ते तां भी लोग देंड कर सा तो तुसें जना को भी कूड़ ते बना मरे ते दिखवेंदा नहीं खांदी हैं कि नहीं हुन तैयारी शैरी थी गई है गैस शैस ऑन करेने ते मैं नमाज पढ़ना ते चौल पके ने दवा दिले खसा तो तुहानू दसा मैं तो छपाई प्याम तो होली तो देख के कि भाई चौल पके दो पहले लाजू डेटा हम चौल में कहा वो कोई सेरे सारे आज जी तो चावल हो गए तैयार आ गए हैं चावल दही रायता सलाद खाने हूँ साढ़े तो मुँह पानी का बैठे उम्मीद तुआरी मुँह च आयो सी तो बात हूँ तुआरी अपनी किस्मत पका के खाओ असा तो खाने चौल खा के तो बात ਉਹਨੂੰ ਛੋੜਨ ਵਾਲੇ ਛੋਰ ਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਵੈਂਦਾ ਪੈਡੇ ਤੇ ਉਡੂ खा पी के तुडे वे सा बात तो अंदर सा अग्गी के बुआ खड़काई दे बुआ डब डब ला देता ही मैं रोटी खादा बैठना हम तो मैं का पता नहीं क्यों हां तो थी उत्ते बेटा ही चा लेकिन खा चौल चौल खा के ते बात तो मिलते हैं भाई हां भाई चावल चावल खा के ते हुन आ गए कावा पीने कावा पी के ते जवान छोड़न दे सा गड्डी ते चढ़न दे सा हुन पीने कावा चल भाई कावा पी गए बस हाँ भाई चौल शौल खा के दे कावा पी के दे हुन वेंदे पे जवान नु छोड़न दी गड्डी दे टाइम थी गई है ते मैंने उस नु चढ़े ने गड्डी ते दुआ करा खैर खरीद नाल वने ते उथे टेक वने ते उस कण दुआ करा वेने दिखवे ने यहां तन केड़ा जवान है सारे नाल नाल भाई आने ये भाई सारे दोस्त वेंदा पे लाहौर फैक्ट्री जदा नु छोड़ना एकले स्टेशन ते ये पता नहीं होना पक्का ही रांध है या नहीं ये समझना है महीने बाद दो समझना है अच्छा तो सा बनाओ ला टिकटॉक का नहीं बने दे पाया हां जी तो जवान भाई छोड़ा है गड्डी टोर पई है अल्लाह को खैर हो खड़े उसको दुआ कराए ते बात आज करेंगे थैंक यू व्लॉग द एंड उम्मीद करना तुम सारा व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करना है सब्सक्राइब करना है और कल ताई अल्लाह हाफिज।